हेलो एवरीवन, दिस इज सुनील हियर। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एसके ब्लॉग्स। तो फिर से आपका स्वागत है मेरे चैनल पे आप सभी लोगों का। तो आज मैं आपको लेके जाने वाला हूँ खारघर जो सेक्टर 12 में पड़ता है, और वहाँ पर आपको दिखाने वाला ड्राइविंग रेंज वाटरफॉल दिखाने वाला, और कैसे रूट को फॉलो करके यहाँ पर पहुँचना है मैं सब आपको बताऊँगा। डिटेल्स एक्सप्लोरिंग करके पूरा दिखाने वाला हूँ आपको। तो मिलते हैं आगे, और बाकी का यहाँ का थोड़ा सा ड्रोन फुटेज आप देख लेना, जो कि बहुत ही प्यारा है। और कैसा लगा आपका कमेंट में अपना कमेंट दीजिएगा। मिलते हैं आगे। वाटरफॉल आने के लिए लगभग 25 से 30 किलोमीटर लगेगा मुंबई से। और यहाँ आने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं लोकल ट्रेन। आप मुंबई से खारघर वेस्ट में आपको उतरना है, और किसी ऑटो वाले को पूछेंगे आप, जैसे कि ड्राइविंग रेंज वाटरफॉल में जाने के लिए, तो आप बिंदास आपको 20 पर पर्सन को 20 से 40 रुपीज़ आपको चार्ज करेगा, और आपको डायरेक्ट ला के यहाँ गेट पर छोड़ देगा। गेट पर छोड़ने के बाद आप यहाँ को रूट को फॉलो करके आगे बढ़ सकते हैं। तो मैं सजेशन करूंगा, अगर आपके पास बाइक है तो आप बाइक से ही यहाँ पर आइए, आपको बेटर पड़ेगा। ऐसा कार से आ सकते हैं, कार के लिए सुविधा है, यहाँ पर पार्क कर सकते हैं। पीछे साइड में आप देख रहे हैं काफ़ी सारे कार खड़ी हैं यहाँ पर, तो बेटर रहेगा। तो हमारा ट्रैकिंग स्टार्ट हो गया पीछे से। मेरे को लगता है वाटरफॉल जाने के लिए यहाँ से 15 से 20 मिनट लगने वाले हैं, जो कि वाटरफॉल पहुँचने के लिए। तो चलते हैं, बने रहते हैं, देखते हैं आगे कितना टाइम लगता है। जब तक आप आगे का सिनेमैटिक शॉट देखिए। मिलते हैं। तो 15-20 मिनट वॉकिंग करने के बाद और हम लोग सामने पहुंच चुके हैं। सामने हमारा वाटरफॉल, जो आपको दिखाता हूं मैं।
पानी बहुत कूल था, ठंडा था। जो पानी ऊपर से गिर रहे थे सर को फील हो रहा था कि टाट टाट कुछ पत्थर टाइप में गिर रहे हैं। तो एंजॉय किए वीडियो में, काफ़ी मज़ा आया हम लोग को। चलते हैं फिर निकलते हैं, वीडियो को यहाँ पर ही एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। वीडियो बनाने में काफ़ी मेहनत लगती है, तो यार सब्सक्राइब किया करो। सब्सक्राइब करते हो, मेरे सब्सक्राइबर बढ़ते हैं तो मेरे को काफ़ी अच्छा लगता है। तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, चलते बाय।